हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में मैं बनाने वाला एक रिचार्जेबल टेबल फैन। इसे मैंने पीवीसी पाइप का यूज करके बनाया है। इसे कैसे बनाते इसकी पूरी डिटेल्स मैंने इस वीडियो में दिखाई है, तो इस वीडियो के अंत तक जरूर देखना। नाउ लेट्स गेट स्टार्टेड।
फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना एंड कमेंट करना भी मत भूलना। एंड अगर आपको मुझे कोई क्वेश्चंस पूछने हैं तो ये रहा मेरा इंस्टाग्राम आईडी, यहाँ पर मैसेज करके मुझे आप कोई भी क्वेश्चंस पूछ सकते हो, मैं हर किसी का रिप्लाई जरूर दूंगा, तो फॉलो जरूर करना। नाउ इट्स टाइम टू से गुड बाय एंड सी यू इन माय नेक्स्ट वीडियो।